زمین کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ بلوچستان نہ صرف قدرتی وسائل سے مالا مال ہے بلکہ قدرت نے اسے حسین مناظر سے بھی نوازا ہے۔ یہ خطہ معاشی اور جغرافیائی لحاظ سے عالمی طور پر اہمیت کا حامل ہے۔ کراچی سے جاتے ہوئے مکران کوسٹل ہائی وے کے ساتھ پہاڑی سلسلے اور ریگستانی علاقے کے ایک خوبصورت اور حسین امتزاج کو دیکھتے ہی بے اختیار واہ نکل جاتی ہے۔ اس علاقے میں پاکستان کا سب سے بڑا نیشنل پارک ہنگول نیشنل پارک موجود ہے۔ اس پارک میں قدرتی ماحول میں جانوروں کو تحفظ فراہم کیا گیا ہے۔ کراچی سے مغرب کی جانب 200 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ پارک ہمیں قدرتی حسن و جمال سے آشنا کرتا ہے۔ یہ نیشنل پارک بلوچستان کے 3 اضلاع لسبیلا، آواران اور گوادر میں پھیلا ہوا ہے۔ اس کی مجموعی اراضی 1650 مربع کلومیٹر ہے۔ دنیا کے اس بڑے پارک کو دیکھنے اور قدرتی ماحول سے ہم آہنگ ہونے کے لیے سینکڑوں سیاح اور قدرت سے پیار کرنے والے لوگ یہاں آتے ہیں۔ سیاحوں کی سہولت اور بلوچستان کو کراچی سے ملانے کے لیے کوسٹل ہائی وے موجود ہے جو حسین نظاروں سے گزرتی ہوئی گوادر تک جاتی ہے۔ کوسٹل ہائی وے بہت اچھا ہے، یہ روڈ بہت اچھا ہے، خراب نہیں ہے، جمپس نہیں ہے، آپ کنٹینیوس رائڈ کر سکتے ہیں۔ پھر یہ علاقہ بہت خوبصورت ہے، نیچرل بیوٹی ہے سارے علاقے میں۔ اس میں ابھی تک کچھ بلڈنگز یا اس طرح کمرشلائز یہ علاقہ نہیں ہوا ہے، جیسے تھا ویسے ہی اپنی نیچرل اس کے اندر یہ موجود ہے۔ تو ہم لوگ آتے رہتے ہیں، تقریباً 6 مہینے 4 مہینے میں ایک وزٹ ہم ادھر کرتے ہیں لازمی بائکس کے اوپر، اور بہت انجوائے کرتے ہیں۔ اور اب تو یہ پیسفل بھی بہت ہے علاقہ، حالات بالکل چینج ہو چکے ہیں، سیکیورٹی ہے جگہ جگہ، اور کوئی کسی قسم کی پرابلم نہیں ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہاں کے سینک ویوز ہیں جو کہ بہت اچھے ہیں، اور یہاں پہ جو روڈ کی کنڈیشن ہے ہماری بائک کی رائڈس کے حوالے سے بہت اچھا ہے، ٹریفک یہاں پہ کم ہوتا ہے، نیچرل بیوٹی ہے، ابھی تک ان ایکسپلورڈ ایریا ہے، تو اس وجہ سے تھوڑی اس کی اپیل زیادہ ہے ہمارے لیے ایز اے رائڈر۔ تو اس وجہ سے یہاں آتے ہیں ونس ان 2 اور 3 منتھ، اور چھوٹا سا شارٹ ٹرپ کرتے ہیں، کبھی ارمارا جاتے ہیں، کبھی گوادر تک چلے جاتے ہیں، ڈپینڈس آن دا ویدر۔ مکران کوسٹل ہائی وے کا ایک بڑا حصہ ہنگول نیشنل پارک کے بلند و بالا پہاڑوں کو کاٹ کر تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کے ایک طرف پہاڑ، دوسری جانب ریگستان اور تیسری طرف گہرا نیلا سمندر ہے جو قدرتی مناظر کو ہم آہنگ اور یکجا کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ میرے خیال سے تو پورا بلوچستان، صرف کوسٹل ہائی وے نہیں، پورے بلوچستان کو اگر آپ سیاحت کے لیے پروموٹ کریں تو بہت لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہو سکتے ہیں، نہ صرف پاکستان میں رہنے والے بلکہ پاکستان سے باہر بھی۔ اور یہ کوسٹل ہائی وے تو ایک نعمت ہے میرے خیال سے پاکستانیوں کے لیے، اتنی زبردست روڈ ہے، اتنی زبردست سینری ہے، اور سیف ہے بالکل۔ اب ہم لوگ کل صبح کراچی سے نکلے تھے، ارماڑا گئے ہیں، ارماڑا سے آج واپس آ رہے ہیں، اور یہ تقریباً ہر مہینے ہم اس قسم کا ایک ٹرپ کرتے رہتے ہیں، کیونکہ کراچی کے تو سب سے نزدیک ایک اچھی روڈ ہمیں یہی ملتی ہے انجوائے کرنے کے لیے، اور تھوڑا سا ریفریش ہونے کے لیے، اور اپنی موٹر سائیکلس کو رائڈ کرنے کے لیے۔ تو آئی تھنک یہ جو حکومت ہے بلوچستان کی، اس کو بہت اس پہ فوکس کرنا چاہیے، نہ صرف حکومت بلوچستان کی حکومت کو بلکہ جو ہماری وفاقی حکومت ہے اس کو بھی اس طرح بڑی شدت سے فوکس کرنا چاہیے، توجہ دینا چاہیے کہ اس علاقے کو مزید ڈیولپ کریں۔ کہا جاتا ہے کہ کسی بھی علاقے کی ترقی کا راز وہاں موجود مواصلاتی رابطوں میں مضمر ہوتا ہے۔ کوسٹل ہائی وے بھی اس علاقے کی ترقی کا ضامن ہے، اور اقتصادی راہداری کا آغاز بھی بلوچستان سے ہوتا ہے۔ ہنگول نیشنل پارک میں دیگر جانوروں کے ساتھ ساتھ نایاب نسل کے جانور بھی موجود ہیں جنہیں اب تحفظ یافتہ نسل کا درجہ حاصل ہے۔ ان میں اڑیال، ہرن اور مارخور یا آئیبیکس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ سمندری حیات بھی ہمیں راہ چلتے دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ مارخور یا سندھ آئیبیکس، ہرن اور اڑیالوں کے ریوڑ بھی ہمیں کہیں کہیں نظر آ جاتے ہیں۔ یہ جانور قدرتی ماحول میں رہنے کی وجہ سے انسانی اور مشینی آوازوں سے گھبراتے ہیں، اور آواز سنتے ہی بھاگ کھڑے ہوتے ہیں۔ اگرچہ ان کے تحفظ اور نگرانی پر کڑی نظر رکھی جاتی ہے، تاہم ان جانوروں کو کئی سالوں کی خشک سالی کی وجہ سے خطرات لاحق ہیں۔ اس کے علاوہ بااثر لوگ ان معصوم جانوروں کا آئے دن شکار بھی کرتے رہتے ہیں۔
बलूचिस्तान के महकमे जंगलात और जंगली हयात के तहफ्फुज के महकमे ने गेम वॉचर्स की एक टीम बना रखी है। महकमे की जानिब से चेक पोस्टों के अलावा जानवरों की मालूमात फराहम करने के लिए एक मालूमाती मरकज भी कायम किया गया है, लेकिन ये मरकज अदम तवज्जही का शिकार है और ये आलिशान इमारत खाली पड़ी हुई है। यहाँ एक इंफॉर्मेशन सेंटर भी बना हुआ है जिसमें बड़े अच्छे कमरे और फैसिलिटीज मौजूद है। मैं इस बात से एग्री नहीं करूँगा कि वहाँ फैसिलिटीज मौजूद नहीं है। हाँ, कुछ इस तरह है कि अभी तक इस फैसिलिटी को टूरिस्ट के लिए मुनज़म नहीं किया गया है। हमारे पास पूरे हंगोल नेशनल पार्क में 32 गेम वॉचर हैं जो फील्ड में रहते हैं, और इसके साथ साथ कुछ ऑफिसर्स भी हैं जो कुछ उतल में उनके दफातर हैं, कुछ पार्क के अंदर हैं। ये पाकिस्तान का वाहिद नेशनल पार्क है कि जिसमें समुंदर भी इसका हिस्सा है, और 109 किलोमीटर कोस्टल हाईवे यहाँ से गुजरती है, और इसी तरह से इसके साथ साथ साहिल समुंदर 109 किलोमीटर का वो भी इसी के साथ गुजरता है। और दूसरे नंबर पर ये कि यहाँ पर वाइल्ड लाइफ बहुत अच्छी तादाद में है, और बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर जो हमारे महकमे जंगलात व जंगली हयात का जो स्टाफ है बहुत अच्छी तरीके से इसकी प्रोटेक्शन कर रहा है। 3 जो बड़ी लार्ज मैमल्स की स्पीशीज़ हैं, आइबेक्स, उड़ियाल और चिंकारा, ये यहाँ पर अच्छी खासी तादाद में देखी जा सकते हैं। यहाँ कुदरती तौर पर खूबसूरत अंदाज में कंदा पहाड़, सहरा समंदर, मड वॉल्केनो सयाहों की तवज्जो और दिलचस्पी का मरकज हैं। अर्जियाती माहरीन की तहकीक को भी दावत दे रहे हैं। इसकी एक अहमियत इस वजह से भी है कि यहाँ पर लाइव मड वॉल्केनो, जिंदा मिट्टी फिशां यहाँ पर मौजूद है, विच इज़ हाईएस्ट इन द वर्ल्ड, कि इस लिहाज से भी इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत बनती है। हिंगोल को 1988 में नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। दरियाए हिंगोल के मकामी आबादी का जरिया मुआश माल मवेशी पालना और माही गिरी है। यहाँ बुनियादी सहूलतों, पानी, बिजली, सेहत और तालीम का फुकदान है, इसलिए यहाँ के लोग खत गुरबत से नीचे की जिंदगी गुजार रहे हैं। वो सयाहों की आती जाती बड़ी बड़ी गाड़ियों को देखकर अपनी गुरबत पर खामोश आंसू बहाते नजर आते हैं। दरियाए हिंगोल से दूर रहने वाले अफराद मीलों का सफर तय करके पानी लाते हैं, और कई अफराद तो कीमतन पानी हासिल करने पर मजबूर हैं। लोग यहाँ ये मसला है कि हमारे गांव में स्कूल नहीं है और छोटे छोटे बच्चों की तकलीफ है। दूसरा ये है कि हम लोग ये पानी का मसला है। हुकूमत से सर हम यही चाहते हैं कि हमारे पास बिजली नहीं है, स्कूल नहीं है, अस्पताल नहीं है, अस्पताल जो पड़ी हुई है उसमें इतनी दवा नहीं जो 6 दिन भी चले। हिंगोल नेशनल पार्क अपने दामन में कई आसार कदीमा लिए हुए है। यहाँ हिंदू मत की एक कदीम और मशहूर इबादतगाह नानी मंदिर मौजूद है। यहाँ पाकिस्तान और भारत के मुख्तलिफ इलाकों से लोग पूजा पाठ करने आते हैं। मकामी लोगों के बकौल ये मंदिर हजारों साल कदीम है। हर साल अप्रैल के महीने में यहाँ मेला लगता है, और दूर दराज इलाकों से आए यात्री यहाँ क्याम करते हैं। यहाँ आने वाले यात्रियों की सहूलत के लिए रिहायशी मकानात, होटल, सड़क, पानी और बिजली के मंसूबे बनाए गए हैं। नानी मंदिर का जिक्र शाह अब्दुल लतीफ भिटाई ने 350 साल कबल किया है। इस मंदिर में हिंदू जोगी आकर बनवास लेते थे। दर हकीकत बात यह है कि ये तकरीबन हमारे वेद जो बोलते हैं, किताब जो बोलते हैं, उसके हिसाब से तकरीबन लाखों साल पुराने ये जगह, ये दुनिया की बड़े में बड़ी गार है। ऐसी गार कहीं भी नहीं है। 350-350 फुट लंबी है, 150 फुट के करीब चौड़ी है, और इसकी हाइट जो है वो तकरीबन 70 फुट के करीब है। मज़े की बात तो ये है कि ये पूरी मिट्टी की बनी हुई है। इधर दुनिया से आदमी आते हैं, कभी कनाडा से भी आते हैं,
इंडिया से भी आते हैं, जापान से आए हुए हैं, फ्रांस से आए हुए हैं, अमेरिका से आए हुए हैं, दुबई से आए हुए हैं, चीन से भी आए हुए हैं, तो ऐसे आते रहते हैं जत्थों के हिसाब से। जो भी यात्री आते हैं हिंदुस्तान से, जो भी फिल्मी लोग आ जाते हैं, वजीर खारजा तक आ गया था उनका, और बहुत बड़ा मेला लगता है, हजारों इंसान आते हैं, न वहाँ कोई होटल है, न वहाँ कोई इस तरह के इंतजाम आते हैं, सिंपल कॉमन हमारे लोग हैं जो इनकी मदद भी करते हैं, इनका इज्जत भी करते हैं। लोगों को कम्युनिकेट किया जाए, लोगों को वाकिफ किया जाए, मेहरगढ़ के बाद 11,000 साल पुराना मेहरगढ़, उसके बाद अगर कोई बड़ी अहमियत की चीज है तो हिंगोल हंगलाज दूसरे नंबर पर आता है। बाजारीपन इसमें नहीं आया, वो भारीपन उसमें बलूचियत का मौजूद है। कोई कुश्त खून नहीं होता, कोई बम वहां नहीं लगाते, कोई टेररिज्म नहीं होता, आम लोग आते हैं आकर के अपने अपने अकीदे के मुताबिक दुआ करके चले जाते। हिंगोल नेशनल पार्क के दामन में मोहम्मद बिन कासिम के लश्कर के कई लोगों की कब्रें भी मौजूद हैं। 1300 साल कबल तामीर करदा मकाबर आज भी नजर आते हैं। कब्रों के पत्थर पर की गई कंदाकारी काबिले दीद है। बगैर किसी जदीद मशीन या डाई के हाथ से पत्थर को काट कर खूबसूरत तहरीर और नक्शो निगार आज के जदीद इंसान को हैरतजदा कर देते हैं। कुरानी आयात की मुख्तलिफ खतूत में कंदा तहरीरें बहुत दिलकश और खूबसूरत हैं। ये तहरीर और नक्शो निगार आसार कदीमा के माहरीन की तवज्जो अपनी जाने मबजूल करा रहे हैं। मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह के जो सोल्जर्स थे उनकी ग्रेवयार्ड्स भी, उनकी सिपाहियों की कब्रें भी अगोर के मकाम पर मौजूद हैं, जिसका अंदाज़ा हम इससे लगा सकते हैं कि वो उनके जो कब्रों पर पत्थर हैं जो उनके किनारों पर ये वैसे लगाए गए हैं, उन पर जो कुंदा आयात हैं और जो अरबी में तहरीर वगैरह लिखी गई हो, पुराने ज़माने की वही अरबी है, कि ये इस लिहाज से भी इसकी अहमियत है। हिंगोल के पहाड़ों में एक और काबिल तवज्जो और खूबसूरत मंजर है। ये पहाड़ का एक मीनार है। इस पहाड़ को हवा के कटाव ने एक खूबसूरत औरत की शक्ल में ढाल दिया है। इसे उम्मीदों की शहजादी या प्रिंसेस ऑफ होप के नाम से मौसूम किया जाता है। कुदरत की ये खूबसूरत और हसीन दखलिए मकरान कोसल हाईवे के किनारे पर वाक़े है, और यहाँ से गुजरने वाला हर सयाह या आम आदमी इसे रुक कर एक बार जरूर देखता है। कुछ मवारखीन का ख्याल है कि इस पहाड़ को काट कर किसी हिंदू देवी की शक्ल बनाई गई है जो हजारों साल कबल की है। बहुत अच्छा व्यू यहाँ का है माशाल्लाह से, कुदरत का एक बेहतरीन नज़ारा है यहाँ पर, बहुत अच्छा व्यू है। हम कराची से आए लेकिन बलूचिस्तान की हिडन जगह ये, बहुत अच्छा लगा बहुत। हम लोग कराची से यहाँ पे आए घूमने के लिए, काफ़ी पढ़ा था, अखबारों में पढ़ा था इसके बारे में, काफ़ी टीवी में देखा था, इस तरह की एक जगह है यहाँ पे, इसमें काफ़ी सारे पहाड़ वगैरह इस तरह कटिंग्स हुई हुई है इसकी, कुदरती तौर पे एक चीज़ है ये, सो देखने का शौक था तो हम लोग घूमने के वैसे भी शौकीन है। हिंगोल नेशनल पार्क के दामन में एक और खूबसूरत मंजर मौजूद है, इसे कुंड मलीर के नाम से पुकारा जाता है। ये साहिल समंदर पर एक खूबसूरत तफरीगाह है। कुंड मलीर का साहिल आलूदगी से पाक और खालिस्तन नीला नजर आता है, जो इसकी शफाफियत की निशानी है। कराची और मुल्क के दीगर इलाकों से आए हुए लोग इस बीच पर बड़ा सुकून महसूस करते हैं और समंदर के शफाफ पानी से लुत्फंदोज होते हैं। ये बीच हिंगोल नेशनल पार्क के इस मकाम पर है जहां समंदर, पहाड़ और सहरा की इब्तदा होती है। ये मकाम तीनों दिलकश मनाजिर का हसीन इम्तजाज है। हम लोग बहुत अच्छा लगा, हम लोग रात को 1 बजे निकले वहाँ से मलीर खोखराबार से, और हमने इस जगह के बारे में सुना हुआ था लेकिन वेरी फर्स्ट टाइम वी हैव बीन हियर, पहली दफ़ा आए, और यहाँ पे एक इंजॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स का सामना हमें करना पड़ा, उसमें से ये कि यहाँ पे कोई वॉशरूम वगैरह नहीं बने हुए, जिसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम का सामना हुआ। दूसरी बात ये कि पानी की अवेलेबिलिटी नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र हम पानी लेकर आए थे, लेकिन इंजॉयमेंट की बहुत अच्छी जगह है। कुंड मलीर एक खूबसूरत और दिल मोह लेने वाली तफरीगाह है, लेकिन इदारों की अदम तवज्जही की वजह से इसकी खस्ता हाली भी काबिले रहम है। इस मकाम पर तफरी के लिए आने वाले सयाहों के लिए कोई सहूलत मौजूद नहीं है। अगर यहाँ ताम और क्याम और बिजली और पानी का मुनासिब इंतजाम किया जाए तो ऐन मुमकिन है कि इस वीरान दयार को आबाद कर दिया जाए। यहाँ आने वाले अफराद या तो खुले आसमान तले रात गुजारने पर इक्तफा करते हैं, या फिर कुछ लोग अपने साथ टेंट वगैरह लाते हैं जो खड़ा करके रात बसर करते हैं। कभी कभी तो रात भर चलने वाली तेज समंदरी हवाओं की वजह से ये टेंट उखड़ जाते हैं,
जिसकी वजह से सयाहों को परेशानी का सामना करना पड़ता है। पिकनिक पॉइंट्स की बात है टूरिज्म के हवाले से, इस वक्त हमारे यहाँ 3 ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पे काफ़ी कराची से लोग आते भी हैं और आपने देखा भी होगा रश भी है। वो हमारी कोशिश है कि हम उनको फैसिलिटेट इस वक्त कर रहे हैं, जैसे गडानी है और कुंड मलीर है। कुंड मलीर में तो इस वक्त हमारा कोई सेटअप गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, पर इस दफ़ा हमने प्रपोज़ किया है तो गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान जो प्रेजेंट सेटअप है नून लीग की जो गवर्नमेंट है उन्होंने हमसे कहा है कि आप हमें प्रोजेक्ट्स दें। उस प्रोजेक्ट में हमने 2 चीज़ों को फोकस किया है, एक लोकल कम्युनिटी को फैसिलिटेट करने की बात है और एक टूरिज़्म के हवाले से कि वहाँ पे उनको हम फैसिलिटेट करें, कोई शेड बनाएं, ड्रिंकिंग वाटर की सहूलत दें ताकि वो तसल्ली से आएँ, वहाँ पे बैठें, कुछ घंटे गुजारें। और अब भी लोग आ रहे हैं, काफ़ी तादाद में आ रहे हैं और हालात के लिहाज से लोग बिल्कुल, आप जब भी जुम्मा हफ्ता इतवार को चले जाएँ तो हमारे इन 3 स्टेशन्स पे आपको बहुत से लोग नज़र आएंगे। कुंड मलीर पाकिस्तान में मौजूद तफरी गाहों में एक पुरकशिश और खूबसूरत इजाफा है। जरूरत इस अम्र की है कि हुकूमती सतह पर इसे पजीराई और सरपरस्ती हासिल हो तो इस इलाके की तकदीर को तब्दील किया जा सकता है। सूबाई और विफाकी हुकूमत को चाहिए कि इस तफरीगाह की तरक्की और तामीर के लिए मुश्तरका कोशिशें की जाएं ताकि इस खूबसूरत मुल्क में एक और खूबसूरत इलाका तरक्की याफ्ता हो सके।